नमस्कार दोस्त, मैं धर्मेंद्र कुमार अपने चैनल पर आप सबका स्वागत करते हैं। आज मैं UBA 800 मॉडल नंबर है, ये पावर एम्पलीफायर है। आज इसका हम रिव्यू करेंगे और इसमें कौन सा फॉल्ट है वो भी हम देखेंगे। तो जो मेरे चैनल पर अभी नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको सीधे पहुँचे। तो चलिए हम समय को ज़्यादा न लेते हुए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। थोड़ा सा इसके बारे में इंट्रोडक्शन दे दूँ, ये इसमें कोई खासियत क्या होता है। देखिए, ये आपका ये मॉसफेट टाइप में मतलब ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और ये 800 वाट का एम्पलीफायर है। और इसमें जो फैसिलिटी दिया गया है इसका जो है हम पहले बतलाएंगे। इसका फैसिलिटी क्या है कि देखिए यहाँ पर ये मास्टर घूम दिया है और ये ऑक्स और CD से जो है हमारा इनपुट जो है कि कंट्रोल करने के लिए जो है हमारा पर यहाँ पर ऑक्स वॉल्यूम लगाया है। एक माइक का भी सुविधा इसमें दिया है, आप एक माइक भी चला सकते हैं जिसका पीछे में इसकी जो है सॉकेट लगी होती है। और इसमें देखिए बास ये वॉल्यूम हो गया, लो मिड और हाई मिड और ट्रिबल का हो गया। तो इसमें एक फैसिलिटी और दिया है कि इसको आप चलाना चाहते हैं तो यहाँ से आपको ऑन ऑफ इस सिस्टम दिया है। जैसे अगर आप इसकी यूज करना चाहते हैं तो आप ऑन की स्थिति में रखें, और अगर इसको आप ऑन नहीं रखना चाहते हैं तो आप स्विच को आप इधर कर दोगे तो ये टोन सिस्टम जो बंद हो जाएगी। सिर्फ इसमें मास्टर आपके काम करेंगे। तो ये स्थिति आप कब करेंगे, जब आप कोई मशीन आप सीरीज करते हो, मिक्सर से चलाते हो, तो सारा कमांड जब आप करना चाहते हो मिक्सर से तो यहाँ ऑफ करने पड़ते हैं। ठीक है, इसके बाद इसमें आप देख रहे हैं आउटपुट लेवल दिया गया है और इसमें आपका जो इंडिकेशन है पावर ऑन का है और ये आपका पीले वाले जो है टेम्प का है और ये ओवरलोड का है, ये फॉल्ट का है और ये सेट का है। तो कहने का मतलब है कि ये सिस्टम जो बनाया गया है इससे हमें पता चलता है कि मशीन में किस तरह का प्रॉब्लम होता है। मॉसफेट जो मॉड्यूल है, अगर मॉड्यूल में कोई प्रॉब्लम होता है तो ये फॉल्ट लिखेगा। ठीक है, ये संकेत यहाँ पर दर्शाएगा। ओवरलोड, जब आपका मशीन में कोई तरह का फॉल्ट और एक्स्ट्रा होता है जो कि पावर से लोड होता है तो यहाँ पर आपका जो है रीसेट का बटन जो है ऑन हो जाएगा और यह ओवरलोड लिखेगा। यहाँ देखिए टेम्प भी आपका जो सिस्टम है, अगर आपका जो है कि मॉड्यूल में या कहीं पर प्रॉब्लम होगा तो ये आपका टेम्प लिखेगा। कहने का मतलब है कि जब अधिक हीट हो जाता है मशीन तो ऐसे स्थिति में भी आपका ये संकेत देगा। दूसरी बात है पावर ऑन का स्विच जब आप करेंगे तो ये आपका स्विच ऑन होते ही ये पावर जलेंगे। तो इस प्रकार जो है इसकी जो है कुछ खासियत दिया है। इसी प्रकार से आप UBA अगर मान लिया 500 वाट में भी आप देखेंगे तो सेम फंक्शन यही दिया गया है। तो इस प्रकार जो है कि आप इसे समझ पाते हैं। UBA 800 वाट या UBA 500 वाट दोनों जो है कि सेम बनाने का प्रतिक्रिया एक ही होता है, लेकिन थोड़ा सा जो है इसको में चेंजिंग होता है। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं। इसके बाद हम इसमें देखेंगे थोड़ा तो आउटपुट में इसका सिस्टम क्या है, थोड़ा सा हम देखेंगे। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं तो इसमें यहाँ पर आपका DC फ्यूज लगा हुआ है 25 एम्पियर का TF 25L। ये दोनों जो है से आपका जो है मॉड्यूल से संबंध रखता है। ट्रांजिस्टर का जो है लगा हुआ है उसका दोनों का पॉजिटिव सप्लाई फ्यूज से ही होकर जाता है। तो ये जो अगर मान लिया मॉड्यूल में कोई फॉल्ट होगा तो ये फ्यूज उड़ा देगा। मॉसफेट ट्रांजिस्टर अगर शॉर्ट रहेंगे तो ये फ्यूज उड़ा देंगे बार बार। ये दोनों फ्यूज जो है दोनों साइड में जो हमारा मॉड्यूल में लगे रहते हैं दोनों तरफ, तो दोनों तरफ सप्लाई इसी फ्यूज से जाता है। तो यहाँ पर ये फॉल्ट जब होगा तो ऐसा आपका ही फ्यूज उड़ जाएगा। यहाँ पर देखिए कॉमन है 2 ओम से 4 ओम से और 8 ओम का फैसिलिटी दिया गया जो अपने आवश्यकता से अनुसार आप बजा सकते हैं। इसमें यहाँ देखिए किसी मशीन को सीरीज करने के लिए आपका लाइन इन सिस्टम दिए हुए है और किसी और को सीरीज करना तो यहाँ से आउट भी आप कर सकते हो। एक माइक चलाने की सुविधा इसमें दी गई है और दूसरी एक ऑक्स है। और यहाँ पर जो है कि देख रहे हैं तो ये दोनों ऑक्स में आपका जो है मोनो
यानी कि स्टूडियो यानी कि सुविधा आपको यहाँ पर दी हुई। ये फैसिलिटी इसमें आपका ये मेड इन इंडिया का बना हुआ है। अब चलिए इसमें हम देखते हैं कि फॉल्ट क्या है, इससे प्रॉब्लम क्या हुई है। अब इसे हम सीरीज में चेक करेंगे और देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम होता है। तो देखिए मैंने इसे सीरीज में चेक करने के लिए हम सीरीज बोर्ड में इसको डालेंगे। पहले इतना ध्यान रखिएगा, कोई भी मशीन बनाने से पहले आप उसे सीरीज में चेक करना, पावर लीड जो है सीरीज में ही डालना, क्योंकि अगर ऐसा नहीं करोगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे, कोई भी चीज ब्लास्ट कर सकता है। तो हमने यहाँ सीरीज में डाला है और पहले मैंने इसको ऐसा डाला। अब देखते हैं पावर को हम ऑन करते हैं क्या दिखलाता है। देखिए मेरी पावर तो ऑन हो गया और सीरीज का जो लाइट होता है देखिए कुछ जल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार हम समझ पाते हैं कि कुछ न कुछ इसमें फॉल्ट दिखा रहा है। बिना लोड का सीरीज बत्ती हमारा सीरीज लाइट है वो तेज जल रही है। ये आप यहाँ पर देख रहे होंगे, मेरे वीडियो में दिखाई पड़ रहा होगा। तो ये देखिए आपका तेज जल रही है, ठीक है। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं इसमें बिना लोड का लोड दिखा रहा है तो फॉल्ट है। फॉल्ट का संकेत भी आपका यहाँ पर देखिए शो कर रहा है। तो हम इसे चेक करेंगे, ठीक है। ये फॉल्ट कब होती है? जब मॉड्यूल में कोई भी ट्रांजिस्टर खराब हो जाते हैं तो ये शो करेगा फॉल्ट का। तो हमें इससे पता चलता है कि हमारा ट्रांजिस्टर खराब है। तो हम अब इसे खोल करके हम इसे बनाएंगे और देखते हैं कौन सा ट्रांजिस्टर खराब है, ठीक है, या फिर कोई और जगह से फॉल्ट आ रही है, वो हम देखेंगे। तो मैंने मशीन को खोल रखा है। अब थोड़ा सा इसमें वोल्टेज भी देख लें कि हमारा यहाँ सप्लाई जो आता है वो इस पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें कस्टमर ने जो भी कुछ बताया है कि फॉल्ट मारता है, आवाज़ एकदम कम है। तो ये हमने देखा कि इसमें फॉल्ट की दशा बना हुआ है। तो इसमें स्थिति यही है कि मतलब जैसे हमें ट्रांजिस्टर को चेक करना है। इसे देखिए यहाँ पर तो रेजिस्टेंस जली हुई दिखाई पड़ रहा है। तो इस प्रकार जो है हम इसे देख रहे हैं। और इधर जो भी है सब रेजिस्टेंस, तो आपका लोड रेजिस्टेंस जो होता है वो काला हो चुका है। इसका मतलब है काफ़ी सेट का बुरा हाल है। फिर भी मैं वोल्टेज को चेक कर लूँ ताकि हमें समझ में आ जाए। 70 से 75 वोल्ट हमारी सप्लाई आनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमारा नेगेटिव जो है 70 से ज़्यादा एवं मतलब -83 वोल्ट आ रखा है। का मतलब है कि कंडेंसर चार्ज होने से कोई वोल्टेज बढ़ जाता है, तो यहाँ बढ़ करके मिल सकता है। तो इसी तरह से फिर हम दूसरे चैनल की तरफ भी देखेंगे कि इसका कितना सप्लाई आ रहा है। तो हम यहाँ देख रहे हैं कोई भी सप्लाई इस पर नहीं मिल रहा है। कहने का मतलब है कि इधर सप्लाई वाली जो फ्यूज है यहाँ पर सप्लाई नहीं मिल रहा थी, हम देखेंगे। चलिए तो इस प्रकार इसे हम चेक करते हैं। दूसरी बात मैं बता दूं, इसे चेक करने का तरीका तो मैंने बता दिया, लेकिन पार्ट्स जब चेंज करेंगे तो इसमें काफ़ी परेशानी हो सकता है। अब इसमें जो है मान लिया 2 तरह से हम पार्ट्स को चेक करेंगे, या तो इसको मॉड्यूल को बाहर खोल के निकालेंगे और सारा ट्रांजिस्टर को खोल देंगे, मतलब उसका नट है जो हेड से बाहर कर लेंगे। तो ऐसे आप कर सकते हैं, या फिर आप इसी में लगे हुए आप चेक कर सकते हैं।
या सामान को बदल सकते हैं। उसके लिए क्या है कि कटर से आपको काट लेनी ऊपर से पार्ट्स को और वहां पर सोल्डिंग करना होगा। इस प्रकार ऊपर पेंट के ऊपर ही आप कर सकते हैं। तो ये आप अपने तरीके से आप कर सकते हैं। तो कहने का मेरा मतलब है कि आप जैसा चाहते हैं वैसे आप इसे रिपेयर कर सकते हैं। चलिए, तो ये सब प्रॉब्लम तुम दिखला दिया कि एक यहाँ प्रॉब्लम है, दूसरा सप्लाई इधर नहीं आ रहा है। तो वीडियो तो काफी लंबा हो जाएगा। इसे हम रिपेयर कर करके हम आपको फिर बतलाएंगे कि इसमें कौन कौन से पार्ट्स को हमने चेंज किया है।